अंबाला में आज अचानक मौसम का मिजाज बदला। आसमान में घने बादल छा गए और दिन में ही अंधेरा हो गया। लोगों को आने जाने में काफ़ी परेशानियों का सामना भी करना पड़ा। कई दिनों से पड़ रही गर्मी से के बाद आज अचानक अंबाला में तेज़ बारिश शुरू हुई। बारिश पड़ने से एक तरफ जहां मौसम सुहावना हो गया तो वहीं गर्मी से भी लोगों को राहत मिली है। बारिश से किसानों को काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। खासकर सूरजमुखी और मक्का की फसल को काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। किसान बारिश से खुश भी नज़र आएंगे क्योंकि बारिश से किसानों की फसलों को काफ़ी फ़ायदा होगा। बता दें कि किसानों की गेहूं की फसल बिक चुकी है और किसानों के खाते में पेमेंट भी आ चुकी है। हालांकि बारिश से अंबाला के कई इलाकों में जल भराव भी देखने को मिल रहा है, जिससे अंबाला वासियों को समस्या का सामना भी करना पड़ रहा है। अंबाला की सड़कें और गलियां तालाब बन गई हैं। लोगों का घर से निकलना भी मुश्किल हो गया है। प्रशासन के दावों की पोल बरसात का मौसम आने से पहले ही खुल गई है। बता दें कि कुछ दिन पहले प्रशासन द्वारा दावे किए गए थे कि अब की बार बरसात के मौसम में जल भराव नहीं होने दिया जाएगा, लेकिन अभी तो बरसातें शुरू भी नहीं हुई। अगर थोड़ी देर की बरसात में ये हाल है तो अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि जब बरसात का मौसम आएगा तो क्या हाल होगा। लाइट में